दोस्तों सर्दियों में गर्म पानी की जरूरत हर घर में होता है। ऐसे में बड़ा वाटर हीटर बहुत महंगा आता है और बिजली का बिल भी बढ़ जाता है और जगह भी काफी लेता है। ये सब से बचने के लिए आप ये डिजिटल मिनी वाटर हीटर ले सकते हो। ये 3 सेकंड में पानी गर्म करता है और बिजली का बिल भी बचाता है। इसे इंस्टॉल करना भी काफी इजी है और इसे इंस्टॉल करने के लिए ज्यादा जगह भी जरूरत नहीं है। ये हर तरह की नल में फिट हो जाता है। इसे लगा के आप नहाने से लेके घर की छोटी मोटी सारा काम करने के लिए पानी गर्म कर सकते हो। जैसे फ्रूट या सब्जी वॉश करना हो या फिर बर्तन धोना हो, सारा कुछ आप कर सकते हो। इसकी क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी है और अफोर्डेबल भी है। ये हीटर आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा, एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। अच्छा लगे तो ऑर्डर कीजिए।